फटे पुराने कपड़े पहने जंगल में खेल रहा था। खेलते खेलते एक गहरे गड्ढे के पास पहुंच गया और अचानक उसमें गिर गया। वह डर के मारे चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ। तभी एक स्टाइलिश बंदर वहां आया। बंदर ने देखा तो मुस्कुराते हुए कहा, घबराओ मत, मैं अभी तुम्हें बाहर निकालता हूं। खरगोश ने रस्सी पकड़ ली और बंदर ने पूरी ताकत से उसे खींचकर बाहर निकाल लिया। बाहर आते ही खरगोश की आंखों में राहत और खुशी थी। उसने कहा, तुमने मेरी जान बचा ली। बम दोस्त है ना। फिर दोनों खुशी से पास के एक पेड़ के नीचे गए और खुशी खुशी नाचने लगे।